समस्या अच्छी माने समाधान अच्छी और समाधान रो बाट आमको ही खोजा पड़ो से आम गृहिणी मैंने जिते भी काम व्यस्त थे भी आम जमा भी विव्रत हुआ आ सब समस्या समाधान खोजती। नमस्कार जय जगन्नाथ सांग मैंने आशा करछि आपण मैंने बहुत भलरे थे। तो सबुदिन भली मु किछि नुआ नुआ टिप्स एंड ट्रिक्स नहीं आसी जोटा कि आपण मानक बहुत ही काम आसो। तो चलतु भिडटी को स्टार्ट करूँ और भिडटी को शेष जाए देखूँ कहीं भिडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग जिनस अच्छी। तो भिडटी जदि भल लगे निहाती भावे भिडटी को लाइक करूँ, भिडटी को शेयर करूँ, चैनल टी को सब्सक्राइब करनी, पाखे बेल आइकन ऑल ऑप्शन क्लिक करूँ जहाँद्वारा कि मो नोटिफिकेशन आपण पाख बहुत जल्दी पहुँची जीवो। तो आसतु स्टार्ट करवा आज नुआ नुआ टिप्स एंड ट्रिक्स। सो फ्रेंड्स ये देखिपे प्रथम टिप्स नहीं कि आसी गोटे सर्ट। तो सर्ट कौन हुए ना आम जिते भी आम सर्ट यूज कर छोट छुआ मान पिंधु कि बड़ मैंने भी पिंधु तो सब गोटे प्रोब्लेम थाए जोटा कि तार बटम गुड़िक लूज हो जाए और छिंडी जाए। तो बटम गुड़िक केमी आपंकर छिंडबनी जमा भी नष्ट होनी से गोटे टिप्स आनी। तो समस्त घरे आमर नेल पॉलिश माने नेल पेंट आमर अवेलेबल थाए। तो आपड़ कौन करेंगे ना नेल पेंट ने एमती जो भी आपंकर सर्ट कलर हो तो जदि भी किसी सेमती आपण पाखे जोटा कि नेचुरल कलर नेल पेंट अच्छी जोटा कि तो आपण माने व्हाइट कलर यूज करें। बट नेचुरल कलर नथिले भी आपण जोटा कि डार्क कलर नेल पेंट ये देखिपे नहीं जी टोटाली नहीं कि एमती सर्ट रो से बटम रो मझिरे देखिपे मुझे दूसरी मझिरे एमती लगे दिंतु नेल पेंट पूरा देखिए टोटाली से सर्ट रो बटम गुड़िक टिके समय सुखीगला 5 मिनिट पाखापाखि टोटाली टाइट हो जोटा कि सूता को पूरा जाबुड़ी धर नब आ टोटाली भी आपंकर बटम जमा भी छिंडबनी आपन को आउ सिलाई करबा भी पड़ोनी। तो आशा करछि फ्रेंड ये टिप्सटा बहुत ही काम आसो। तो चलो जी सेकेंड टिप्स को। तो सेकेंड टिप्स अच्छी गोटे बहुत बढ़िया टिप्स जदि आप घरे छोट छुआ अच्छा तो छोट छुआ मैंने कौन करती ना जेनेराली बही पढ़ा को भल पाती माने पढ़ा प्रति जमा भी आग्रह रुए आ बही पढ़ले संगे संगे भूली जाती भी पाठ पढ़ुवे संगे संगे भूली जाती। तो तापाई गोटे बहुत बढ़िया ट्रिक्स जोड़ा कि छोट छुआ मान स्मरण शक्ति बढ़ो माने। तो ये देखिपे पाठ भी हम। तो ये देखिपे मुझे तुलसी पत्र नहीं तुलसी पत्र एमती गोटे डेम्फ थी वाला तुलसी पत्र नहीं जी देखिपे केमती नहीं। हाँ मन रखिए से 5टी ही पत्र थी। तो डेम्फ थी तुलसी पत्र जार कि 5टी पत्र थी जदि एक्सट्रा किसी अच्छी छिंडे दिंतु तो 5 पत्र वाला डेम्फ थी तुलसी पत्र नहीं कि आप बहीर कौन गोटे मझी पृष्ठा रखि नियंतु। सेमती नुह जो भी पर्टिकुलर सेमती पृष्ठा नहीं जो भी आप मझी पृष्ठा रखि नियंतु जोटा कि पिलामाने पढ़ाई बहुत ही भल पाइबे। कहीं तुलसी पत्र एमती किसी पावर अच्छी जोटा कि मेमोरी पावर को स्ट्रंग करे और मन में शांति भरे पढ़ाई छुआ मान आग्रह आसे। तो आशा करछि फ्रेंड्स ये टिप्सटा निहाती भाव घरे ट्राए करंतु आपण मासे 2 मास भितर ही आपण फरक जानि परिबे आपण पिला मानकर मेमोरी पावर केते स्ट्रांग हे सारछि। तो चलंतु जिबा नेक्स्ट टिप को। तो फ्रेंड्स ये थर्ड टिप्स देखिपे मो गैस पूरा असना हो सारी माने पूरा आम जिते भी किसी छणा छणी कर तो आम कौन करचे ना जोटा कि तेल गुड़िक सब छिटा मारिकी गैस सारा हो जाए और घीरे भी आम किसी आइटम कले पूरा असना हो जाए जो द्वारा कि आमको बहुत ही प्रोब्लेम फेस हुए। तो आपड़ केमी घरे इजी वे गैस को एमती सफा करेंगे। तो देखिपे मुझे नॉर्मल गोटे नहीं गोटे न्यूज़ पेपर। तो मन रखिए न्यूज़ पेपर पाखे एमती पावर अच्छी जोटा कि तेल छिटा को आप सागे सागे सिंक करनब। तो न्यूज़ पेपर नहीं कि पूरा भल भाव देखिपे एमती पोछि नेली। तो जो भी आप तेल छिटा अच्छी पूरा गैस सारा एमती मुझे भल भाव पोछि नौ पोछि नेला पाखापाखि न्यूज़ पेपर मुझे पोछि सारे। तो ये गोटे ओदा कपड़ा नहीं नॉर्मली एमती पोछि नेबी। तो ये किसी समय ताको सुखापी छाड़ दिंतु 3 ରୁ 4 मिनिट पर देखिए आप गैस केते चकाचक हो जाइए। तो ये मोर गैस देखो पूरा सुंदर भाव में चकाचक हो जाइए। तो आशा कर टिप्सटा आपको निहाती काम आसो। तो चलो जी नेक्स्ट टिप्स को। सो फ्रेंड्स आम समस्ते दिन भर काम कलापर आम चाहूँ समस्ते शांति केमती शोवा शांति जोटा कि शांति निश्वास टिके मारिबा। तो आम जिते भी राति शोई था किसी जन कौन हुए ना निद हुए आ बहुत ही निद न होगापी बहुत ही समस्या उपजे जोटा कि मन में बहुत ही अशांत हुए आ मन सब मन इच्छा चिंताधारा पशे जोटा कि मन अशांत रुहे आपण घरे सब बड़े कलह लगी रुहे से टेंशन सब भितर रहे। तो से आपण मान गोटे सुंदर टिप्स नहीं आसी। तो
फ्रेंड्स जितेबले भी आपन को जदि राति टोटाली निद आसुनी मन में सब जी अन्य प्रति खराब भावना आसूँ तो जहाँ भी किसी माने मन में जी दुश्चिंता आसूँ आपन को बहुत टेंशन लगुच तो आप राति शोला बेले गोटे करूँ बहुत ही वास्तुशास्त्र अनुसार यहाँ बहुत ही भल कम आसो तो आपड़ जितेबले भी खट उपर शोचती कि तो खट पाखापाखि किसी सेल्फ थाए कि खटर साइड तले हो कि खटर मुंड पाखे जोटा कि आप कौन करूँ गोटे नोटा नियंतु गोटे नोटारे पूरा पानी नहीं जातु तो गोटे लोटार पूरा पानी फुल कर फुल करके सेमती थोई नियंतु देखूँ आपण घरे गोटे मसे 2 मास भितर शांति फेरी आसो आउ बहुत ही समस्यार समाधान हो जहाँ भी कलह रोचे टोटाली कलह रही आशा करुँच फ्रेंड्स ये टिप्सटा निहाती अप्लाई करेंगे आप तो चलो जी नेक्स्ट टिप्स को सो फ्रेंड्स ये देखिपे नेक्स्ट टिप्स अच्छी मो हाथ में किसी बही तो आम जितेबले भी दैनंदिन जीवन में जहाँ भी कम व्यस्त रही जाऊना कहीं दिन में आप गोटे कि 2टी बही पढ़ापी गोटे पृष्ठा कि न हो आम बही पढ़ापी बहुत भल पाई था आउ सी गीता हो भागवत हो कि ठाकुर बही हो कि निजर पाठर बही हो पढ़ार बही हो तो आम भल पाई था बहुत बही पढ़ापी किंतु आम कौन हुए ना एत कम व्यस्त गृहिणी मैंने रुहति गृहिणी मान हूँ कि छोटा छुआ हूँ तो आम जिते बही पढ़ी था बही पढ़ी कभर बंद कलापर आम कौ पेजटा पढ़ीचे कौटी अटकीचे आम जापाना तो आमको खोजापी बहुत ही डिफिकल्ट हुए तो से कौन करेंगे ना आपण पाखे एमती क्लिप थाए तो जदि क्लिप रही एमती क्लिप तो आप नहीं जातु से जो पृष्ठ भी आप पढ़ी से पृष्ठार आप लगे दिंतु से पेज रे तो लगेदेला देखिए टोटाली आपणकर टोटाली आप बही कभर कर दिंतु आप दिने पर खोलतु कि 2 दिन पर 3 दिन पर खोलतु देखिए से आराम से आप एमती से क्लिप को धरिकी उल्टे ने उल्टेला आप बहीर पृष्ठा पूरा बाहरी पड़ो तो आशा कर फ्रेंड्स ये छोटिया टिप्सटा आप कम आसो तो चलो जी लास्ट टिप्स को सो ये लास्ट टिप्स देखिपे फ्रेंड्स मो हाथ अच्छी किसी सिरप तो सिरप जितेबले भी आम आनी था तो मेडिसिन जिनस तो आम बहुत जिनस यूज कर मेडिसिन छोट छुआ मानक तो बड़ मैंने तो भूलवश तो कौटा कौन नहीं गले ठीक अच्छे बट छोट छुआ मानक बहुत ही किसी देखिकी देवाक पड़े जमीक कि एक्सपायर डेट हो कि मेडिसिन कौ मेडिसिन कौन अणाई तो जमीक कि मुझे मेडिसिन डब्बा लिखिदी थंडापी जोटा मो छुआर थंडापी थंडा बोली लिखिदी काशपाई सब मेडिसिन मुझे मेनसन करनी आउ किसी दिन गला कौन हुए ना जिते मेडिसिन पुराना हो जाए तो मेडिसिन देला पर कौन हुए ना ये एक्सपायर डेटा और मैन्युफैक्चर डेट आउ जो मेडिसिन भी नाटा मेडिसिन रो तो लिभि जाए तो से लिभिगला आम भूलवश तो जब छोट छुआ को कौ भी मेडिसिन देदेले तो छोट छुआ मानकर पेट फुली जाए तो छोट छुआ मैंने इवेन मरण सहित भी लड़ाई करती से तो आपण मैंने जितेबले भी मेडिसिन आणुंट तो केमती कौन करेंगे तो मेडिसिन आणला मैंने आप एमती फोटो उठेकी रखी दिंतु तो जमीक सी सरला जाए आपण पाखे फोटो थी तो आप देखिकी देपारे कौ मेडिसिनटा कौटे क्या देवे तो आशा कर फ्रेंड्स ये टिप्स गुड़िक आपको भल लगे भल लगी जदि वीडियोटी को लाइक करूँ मन रखु वीडियोटी को बहुत सारा लाइक करूँ शेयर करूँ मो चैनल को सब्सक्राइब करूँ पाखे बेल आइकन ऑल ऑप्शन क्लिक करूँ जहाँद्वारा कि मो नोटिफिकेशन आपण पाक बहुत जल्दी पहुँचो।